दोस्तों हम लोगों ने क्ले आर्ट तो बहुत सारे बनाए हैं, लेकिन आज हम लोग स्पेशल व्हाइट क्ले के मदद से इस डाइन को बनाने वाले हैं। और लिटरली गाइस आज का ये क्ले आर्ट अब तक का सबसे कमाल का क्ले आर्ट होने वाला है, तो फाइनल लुक को देखकर जरूर जाना। लेकिन उससे पहले अगर आप भी क्ले से कुछ बनाना पसंद करते हो तो इस शॉट को एक लाइक करके कॉमेंट्स में बताना आपका नाम। और फाइनली देखते ही देखते स्पेशल व्हाइट क्ले के मदद से एक डाइन के तैयार हो चुका है। और ये तो देखने में कितना कमाल का लग रहा है। वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक करके जरूर से जाना।